For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. Assalamu alaikum. Mera naam Dr. Iftikhar Ali Shah hai. Main King Edward Medical College se maine graduate kiya in 1982. And I did my basic surgical training in England. And I did my FRCS in 1987 from Edinburgh and Glasgow. And after that, I did my plastic surgery training in England, and I completed that in 1993. I've been practicing as a consultant plastic surgeon in Lahore from 1993 onwards, and presently I'm working in Doctors Hospital, which is a leading private hospital in Lahore. And my practice includes both reconstructive surgery and plastic surgery. Plastic surgery, as you know, is derived from the Greek word plastikos, which means to remold or reshape things. And it hasn't much got to do with commercial plastic. But plastic is also known as plastic because you can make things with it. So when we talk about making things, we talk about deformities. And plastic surgery is concerned with visible deformities. And these visible deformities can be due to birth defects, or they can be acquired later on in life. One of the common causes of acquiring deformities is trauma or injuries and burns. And those parts, say the commonly affected parts, are the face and the hands. And the visual concern of the person affected is also related to these parts, because these are the most prominent parts of the body. Cosmetic surgery is ke kisi individual ko koi as such deformity nahi hai, lekin they are concerned about the appearance of some feature of their body. For example, the nose is normal, but the person doesn't like its shape and wants it modified. So the procedure which addresses that shape of the nose is called rhinoplasty. Same way, if a person loses weight drastically, ya khawateen mein repeated pregnancies ki wajah se, the abdomen becomes loose, or the bust becomes loose, to uski wajah se they have cosmetic concerns about the appearance of their body. To agar pet loose ho gaya hai, whether pregnancy ki wajah se ya bahut zyada drastic weight loss ki wajah se, to usko jo procedure address karta hai wo abdominoplasty kehlata hai. Isi tarah agar breast loose ho gayi hai ya unki shape kharab ho gayi hai, to उसको जो प्रोसीजर्स एड्रेस करते हैं उन्हें मेस्टोपेक्सी या ब्रेस्ट रिडक्शन कह. कान नॉर्मल हैं लेकिन वो आगे को स्टिक कर रहे हैं, तो उनको बैट ईयर्स या डम्बो ईयर्स कहते हैं. कॉमन जो कॉस्मेटिक प्रोसीजर है वो है लोगों का कंसर्न अबाउट द शेप ऑफ देयर नोज. एंड उसमें नाक किसी चोट लगने की वजह से टेढ़ा भी हो सकता है या बहुत मोटा हो सकता है, या चोट के बग़ैर भी नाक की शेप किसी को पसंद नहीं है. तो ये सारे इश्यूज़ जो हैं, इनके साथ एक तो नोज़ की अपेयरेंस और नोज़ का फंक्शन, कई दफ़ा नाक अंदर से भी टेढ़ा होता है और बाहर से भी टेढ़ा होता है, तो इन सारे इशूज़ को जो प्रोसीजर एड्रेस करता है वो राइनोप्लास्टी है. और इसमें फोटोग्राफ्स आर वेरी इम्पॉर्टेंट बिफोर एंड आफ्टर, जिससे फिर सारा मरीज़ से डिस्कस किया जाता है
कि उनकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, तो ये एक कॉमन प्रोसीजर है। एक और कॉमन प्रोसीजर है कि वक्त के साथ बाज़ ख़वातीन के भी और मर्दों के भी आईलिड्स जो हैं वो लूस हो जाते हैं या फूल जाते हैं, तो उसको करेक्शन ऑफ आई बैग्स या ब्लेफरोप्लास्टी से ठीक किया जाता है। ये प्रोसीजर अंडर लोकल एनेस्थीजिया भी किया जाता है और अंडर जनरल एनेस्थीजिया भी किया जाता है, डिपेंडिंग ऑन द प्रेफरेंस ऑफ द सर्जन एंड द पेशेंट। एक और जो डिसिप्लिन प्लास्टिक सर्जन्स को बहुत बिजी रखता है वो स्किन सर्जरी है, या जिसे डर्मेटोलॉजिकल सर्जरी कहते हैं। वो भी इसी तरह एक्वायर्ड प्रॉब्लम्स के लिए भी की जाती है और कंजेनिटल प्रॉब्लम्स के लिए भी की जाती है। एक्वायर्ड प्रॉब्लम्स में सबसे अहम चीज़ है एजिंग। एजिंग से स्किन में रिंकल्स बन जाती हैं और बाज़ नॉर्मल फीचर्स जो हैं वो वक्त के साथ बदनुमा हो जाते हैं। उन रिंकल्स को एड्रेस करने के कई तरीके हैं, मसलन यहाँ पे जो लाइंस हैं उनके लिए बोटॉक्स का इंजेक्शन है, यहाँ पे लाइंस के लिए फिलर्स हैं या पर्सन ऑटो इंजेक्शन ऑफ फैट है, इस तरह के एड्रेसेस हैं। फिर बाज़ बीमारियां हैं जो बहुत स्कारिंग छोड़ते हैं, मसलन एक्नी। एक्नी से सारे चीक्स पे, माथे पे, चिन पे पिट्स बन जाते हैं, वो एक बहुत परेशान कुन चीज़ है जिसको भी वो हो जाए, तो उनकी इम्प्रूवमेंट जो है ये भी स्किन सर्जरी में आती है। इसी तरह स्किन पे मुख्तलिफ दाग धब्बे और बदनुमा निशानात हैं जिनको दूर करना या इम्प्रूव करना, ये भी डर्मेटोलॉजिकल सर्जरी में आता है। इसके अलावा बाज़ ख़तरनाक चीज़ें भी हैं, जैसे स्किन ट्यूमर्स हैं। जैसे एक ट्यूमर है जो बहुत कॉमन है, जो सबसे ज़्यादा चेहरे पे ही होता है चूँकि वो धूप से एक्सपोज होता है, जैसे रोडेंट अल्सर है जिसे हम अपनी ज़ुबान में बेजल सेल कार्सिनोमा कहते हैं, वो भी स्किन पे है। तो इन सारे कंडीशंस की तशखीस, डायग्नोसिस और उनका ट्रीटमेंट, ये भी प्लास्टिक सर्जरी और डर्मेटोलॉजिकल सर्जरी के में आ जाता है। एक कंसर्न जो प्लास्टिक सर्जन्स का है वो है बर्थ डिफेक्ट्स। नेचुरली प्लास्टिक सर्जन्स डील विद विजिबल बर्थ डिफेक्ट्स। अगर फ़र्ज़ करें किसी की टमी के अंदर कोई बर्थ डिफेक्ट है तो वो प्लास्टिक सर्जन्स का कंसर्न नहीं होगा। हमारा कंसर्न विजिबल बर्थ डिफेक्ट्स हैं, वो भी जो सबसे नुमायां पार्ट्स हैं, जैसे चेहरा है और हाथ हैं, उनके डिफेक्ट्स। चेहरे के कई बर्थ डिफेक्ट्स हैं, जैसे लिप्स के, पैलेट के, नोज़ के, आईलिड्स के, तो ये सारा प्लास्टिक सर्जन ही इनसे डील करते हैं। और हाथों के डिफेक्ट्स हैं, उंगलियां कई दफ़ा जुड़ी होती हैं, थम्स कई दफ़ा डबल होते हैं, कई दफ़ा एक्स्ट्रा उंगलियां होती हैं, तो ये सारा भी बर्थ डिफेक्ट्स प्लास्टिक सर्जन्स के। कई दफ़ा छोटे बच्चे जेनिटेलिया यानी आज़ाए मखसूसा के डिफेक्ट्स के साथ पैदा होते हैं, जिनमें मसलन कॉमन एक हाइपोस्पेडियस है, तो ये भी प्लास्टिक सर्जरी के रेल्म में आता है। इन मसाइल से किसी में से किसी का सामना है जिनका मैंने ज़िक्र किया है, एक्वायर्ड या कंजेनिटल डिफेक्ट्स या कॉस्मेटिक सर्जरी के प्रॉब्लम्स, और उनके लिए अपॉइंटमेंट की ज़रूरत है, तो आप मरहम के प्लेटफॉर्म से जो गिवन वेब एड्रेसेस हैं उनके थ्रू हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।